नमस्कार आप देख रहे हैं एक न्यूस 24 मैं हूँ श्रयापके साथ जिस तरीके से प्रसान किशोर आजकल काफी जादा सक्रिये हो गए हैं दो हजार पच्चिस के विधान सबत चुनाव को लेकर जो बिहार में होने जार हैं उसको लेकर वो आए दिन कई बड़े वादे करते वे नजर आते हैं जबकि एक दूसरे पर कहा जाए तो विशेश टिपनी भी करते वे नजर आते हैं वो जम कर चाहे वो नतीश कुमार हो च प्रशांत किशोर ने कहा है कि अगर वो सरकार में आते हैं तो वो क्या कुछ कर दिखाएंगे साथ ही साथ उन्होंने यह भी कहा है कि समाज में एक ऐसा भ्रहम फैला हुआ है राजनीती को लेकर जो बिलकुल भी गलत है तो क्या है यह पूरी खबर आईए आपके बीच अगरते बने रही है हमारे साथ जनसुरत सूत्रधार प्रशांत किशोर ने कहा है कि नेताओं ने समाज में यह भ्रहम फैला दिया है कि राजनीती में जाती और धनबल के जरूरत होती है ऐसा कदापी नहीं है विशनिवार को पटना के ग्यान भवन में प्रबुद समाज क कि अंदर फैलाया गया भ्रहम यही वज़ा है कि जो सक्षम है और जिनकी सोच समाज से कुछ अच्छा करने की है वो इसी भ्रहम की वज़ा से राज़ीती से दूरी बना के रखना चाहते हैं उन्होंने कहा कि इसी वज़ा से जनसुराज विचार मंच की कलपना की गई है ज पारिक्रम में जनसुराज विचार मंच के सभी जिलो समवाद सार्थी और प्रकंड समवाद सार्थी उपस्तित थे इस दोरान जनसुराज के मीजिया प्रभारी संजे कुमार वो अन्य भी उपस्तित रहे यही नहीं उन्होंने कहा कि जनसुराज के सूतधार प्रशांत कि थी तो वो क्यों हुई थी पीके ने आगे ये भी कहा कि जो लोग राज़रीती को समाज सेवा के उदेश में आना चाहते हैं उनसे उमीद है कि वो जन सुराज का संदेश पहुचने में अपने आपको आगे लाएंगे तो जैसा कि आपने इस खबर में सुना कि किस तरीके से प्रशान किशोर ने शराब बंदी को लेकर बड़े व्यादे कि उन्होंने कहा कि अगर वो सकता में आते तो वो एक घंटे में शराब बंदी को हटा देंगे और वो खत्म कर देंगे इससे वो यूवाबर को सीधे सीधे टार्गेट करते में नजर आते हैं जो शराब आगे आके जन्सक्ताबाठी की जो हैद वो साथ देंगे जन्सक्ताबाठी को लेकर और प्रशान किशोर को लेकर आपकी क्या रहा है हमें कमेंट सेक्शन में लेकर जरूर बताएगा ऐसे ही तमाम न्यूज और अपडेट्स के लिए आप देखते रहे एक न्यूस 24 अगर अगर आप हमें यूट्यूब पे देख रहे हैं तो हमें लाइक करें कमेंट करें शेयर करें हमारी यूट्यूब चाल को सस्क्राइब करें अगर आप हमें फेस्बूक पेच पे देख रहे तो हमें लाइक करें कमेंट करें और फॉलो करें धन्यवाई